नमस्कार किसान भाइयों। यह वेगमान कंपनी के द्वारा बनाया हुआ 15 हॉर्स पावर, 20 हॉर्स पावर, 25 हॉर्स पावर, 30 हॉर्स पावर के सभी ट्रैक्टर के लिए चलने वाला सिंगल बॉटम रिवर्सिबल प्लाऊ। ज़्यादा जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और सभी जगह पर ट्रांसपोर्ट के द्वारा डिलीवरी भी पा सकते हैं। धन्यवाद।